दोस्तों नमस्कार। आज हम मात्र 1 रुपये में अपनी स्कूटर को साफ़ करके दिखाएंगे, जो बिल्कुल कीचड़ में बरसात के कारण गंदी हो गई है। पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि कितनी गंदी हो गई है, फिर आपको दिखाऊंगा मात्र 1 रुपये में हम पूरी स्कूटर को 5 से 10 मिनट में पूरी क्लीन कैसे करते हैं। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों सबसे पहले सादे पानी की इसको गीला करेंगे पूरे को। करने के लिए क्या क्या चाहिएगा वो मैं आपको बताता हूँ। साफ करने के बाद अब इसके टायर को हम ब्रश से साफ करेंगे, क्योंकि ब्रश के बिना ये साफ हो नहीं पाती है। तो हम आपको बताता हूँ कैसे साफ करेंगे। देखिए उसके बाद शुरू होता है पॉलिशिंग का काम, जो कि आपकी स्कूटर पर या बाइक पे चमक लेके आएगा। वो काम करेंगे हम मात्र 1 रुपये की शैम्पू से। हमने ये 5 लीटर पानी लिया है लगभग, और इसमें ज़्यादा झाग उठाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतना हो कि ये इसमें घुल जाए, ज़्यादा झाग ना उठाएं। 5 लीटर में एक शैम्पू की पाउच बहुत है। देखो इसमें झाग ज़्यादा नहीं है। तो पॉलिशिंग क्या करते हैं, जैसे हमने ये धो दिया है सादे पानी से, अभी इस शैम्पू वाले पानी से हम पूरी को एक बार पानी से साफ कर देंगे। इससे फ़ायदा 2 तरह का होगा। एक तो आपकी बाइक पे या स्कूटर पे चमक आएगी। दूसरा, यदि पानी खराब है, जिसे आपने धोई है सादे पानी से, खारा पानी है, तो इससे जंग नहीं लगेगा। और एक बात का और विशेष ध्यान रखें कि ये पॉलिशिंग करने के बाद आप इसको दोबारा सादे पानी से न धोएं। आप तो सीधा इस पे सूखा कपड़ा ही लगेगा। ये देखना चमक कितनी जबरदस्त चमक आती है इससे।
जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, हमने पॉलिशिंग कर दी है शैम्पू से और अब इसको पानी से धोना नहीं है। अब हम इसके सूखा कपड़ा लेंगे और इसको साफ कर देंगे तो आप देखेंगे बिल्कुल चमक जाएगी। मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये मैंने कपड़ा लिया है,